कर रहे हो आप? ये कौन सी कटिंग है? चाइनीज़ कटिंग है? अच्छा, चाइनीज़ कटिंग बोलते हैं इसको सर। अच्छा सर, कटिंग करने वाले का नाम क्या है? कटिंग करने सर आपका नाम क्या है सर आपका? जुगनू। रमेश जुगनू जुगनू रमेश जुगनू। जुगनू माई नहीं आपका? हाँ सर जुगनू है, जुगनू। रमेश नाम रमेश रमेश है? जुगनू है और मेरा नाम है भाई वो पागल वाला। कोई नहीं सर। पागल तुम आदमी है। अंकल कैसा लग रहा है आपको चाइनीज़ कटिंग काट के? अच्छा लग रहा है सर? पता नहीं पर काम